सांप, ये देखो, ये भगदड़ मच गई है, सांप घुस चुका है, गिरे, वो पकड़ लिया, वो लड़की ने सांप नहीं पेट लिया। यहाँ से आया सांप, ये देखो, ये भाई लोग मुझे सही टाइम पे यहाँ ले आए थे, नहीं तो मैं भी गए थे सांप के बीच में। अरे मैं ठीक यहाँ पे था, भाई बहुत मोटा था, बहुत यहाँ पे भयंकर, ऊपर से भैया ने बताया सांप